तो ये वीडियो पूरा अलीबाग मुंबई टू अलीबाग शायद से नहीं होगा, छोटे छोटे क्लिप्स आएंगे क्योंकि फिर रात में आई डोंट थिंक कि कुछ अच्छे से दिख पाएगा। बस मुझे भी कुछ अच्छे से दिख नहीं रहा, तो आई डोंट थिंक कि कैमरा में इतना अच्छे से दिख पाएगा। तो होपफुली देखते हैं कि कितना अच्छा वीडियो आता है। आमचे गप्पा झाल्या मागे, हा गप्पा झाल्या पूर्ण। हा बरं वाटलं, हा डोक्यात ना माझ्या आता। हा हे तुझी पाय दुखले बेंच, झोप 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 झोप, मला धरून झोप। नाही पडणार। ब्रो इथून सरळ आहे ना, इथून सरळ आहे ना आता एक्झॅक्ट टर्न वगैरे कुठे नाही ना? अरे टर्न वगैरे कुठे नाही ना? कुठे? आतंकवादी वाटतंय, आतंकवादी वाटतंय। लीड कर रस्ता माझ्या कुठं थांबायचं माहित नाही। हे हळू नको तू ऋषभ। अरे भावा हे ठेवत होतो रे, बघाव रे भैया बघाव। फूलों का चेहरा तेरा, चेहरे मुस्कान है, रूप तेरा देख के, रूप तेरा देख के कुदरत भी हैरान है। हाँ नाही असं गाणं बोलतोय। जया और गट्ट पकड़ किला बांध रहे क्या रे? हाईवे बोलतो डायरेक्ट वरतून हे रोड। तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, क्या बात है क्यों, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो, तो से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो, बन जाओ गीत मेरे, मेरा गीत अमर कर दो। ना उम्र की सीमा हो, ना जन्म का हो बंधन, एक नींद जाती हूँ उसके आगे का नहीं आता। ओ फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है, आया है राजा लोगो रे लोगो, राजा के संग तुम झूम लो, आया है राजा लोगो रे लोगो, राजा के संग झूम लो। शेरों का मैं हूँ शेर यारो, कोई ना मुझसा दले चारो, ताकि आया है राजा मेरे लोगो। ये हवा इसको बता दे, इसको बता दे, इसका बता दे, जरा इसको बता दे, मैं उससे मिलूंगा, एक बार मिला दे, यार मिला दे, एक बार मिला दे, यार मिला दे, एक बार मिला दे।
ए बबुआ, हमका नहीं खेले के है। भुवन, ए भाई पहले एक ठंडा के बोतल ले तेरे। और भाई मैं बैठ रहा है अभी। हाँ बैठना। ये किधर रुकने का है रे? ओए, हाँ? टाइम क्या हुआ? अभी हुआ 12:20। क्या बज रहा है अभी? हाँ तो तुम लोग को नहाने को टाइम था। भाई अच्छे से होटल में बैठते और खाते। चलो भाई। पकडून ठेवा, घट्ट पकड। काय? थोड़ा मानो को पकडूस। अच्छा रस्ता जरा इधर गाड़ी फिर 4 व्हीलर नहीं आ सकती। चांस नहीं। भाई ऊन बघा है। हाँ गर्मी में ऊन बघी मैं बोला, इसके लिए शाम को निकलते थे अपन। इतने धूप में किधर जा रहे हैं मालूम नहीं। ए जाओ बच्चा। हाँ इधर ही रुक जाओ आधे घंटा।